दोस्तों, ये क्या हो गया? कल इस लड़का के बहन का शादी होने वाला है और ये लड़का अपनी बहन से चैलेंज किया था कि मैं तुम्हारे शादी के दिन एक बढ़िया सा चमकता हुआ चांदी का महंगा अंगूठी बनाकर दूंगा। लेकिन इस लड़का के पास अंगूठी बनाने के लिए अभी पूरी रात ही बचा होता है। तभी वह लड़का अपनी बहन के इज्जत के लिए पूरी जी जान से अपनी गले की महंगे सिकड़ को पिघाल कर धातु बना लेता है और इसे एक पैसा के आकार से गोल कर लेता है और इस पर कुछ परत चढ़ाकर लास्ट में कुछ ऐसा बनाता है ना भाई साहब, जिसे देखकर कसम से आप हैरान हो जाएंगे। लेकिन वो देखने से पहले तो चलो आज देखते हैं कौन इस वीडियो को एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय मटा दी देखता। लास्ट में धातुओं के घोल से लड़के ने अपने बहन के लिए गजब और सुंदर अंगूठी बनाकर इसे लेकर बहन के शादी में तुरंत जाता है।